आज हम लोग मैकेनिकल काम आया हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। गुरदर्शन सिंह जी क्या करवा रहे हैं उसके बारे में बताएंगे। आज ये प्रैक्टिकल है, स्टूडेंट्स गाड़ी के ऊपर काम करेंगे। क्या काम करेंगे, क्या करवाएंगे सर, आज उसके बारे में जानेंगे। सर बताइए, ये जो गाड़ी आई हुई है इसके ऊपर आप स्टूडेंट्स को क्या करवा रहे हो और प्रॉब्लम किस प्रॉब्लम के लिए गाड़ी आई हुई? हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम गुरदर्शन सिंह, मैं हाईटेक ऑटोमोटिव सिविल डेवलपमेंट में मैकेनिकल टीचर हूँ। आज हमारे को यहाँ पे कस्टमर आए हैं, उनको काम करवाना है। एक तो इसकी इंजन ऑयल सर्विस है और दूसरा क्या है, इसमें कुछ साउंड आ रही है आगे से इंजन के, तो हम लोग देखेंगे किस चीज़ की साउंड है। ठीक है, तो उसमें हम लोग फिर देखते हैं। सर इसमें एक तो ऑयल सर्विस हो गई, दूसरा जो साउंड आ रही है उसको चेक करने का तरीका क्या है, ये स्टूडेंट्स आज आपसे जानेंगे ना। हाँ। अभी गाड़ी स्टार्ट करके देखें साउंड कितनी है जो वीडियो में आ जाए। ये एक साउंड है। आज गुरदर्शन सर जी साउंड कैसे चेक करने का तरीका है, क्योंकि सब साउंड जितने भी टाइमिंग सिस्टम में बेरिंग चल रहे हैं तो उसमें किसी में भी हो सकती है। जी सर। एज लाइक अल्टरनेटर, एसी, हाँ जी, वाटर पंप, टाइमिंग टेंशनर, वाटर पंप है ना सर। जी सर। हाँ, तो उसको डायग्नोस कैसे करेंगे वो भी क्लियर हो जाएगा। तो आप सभी लोग को, और ये स्टूडेंट्स खड़े हैं मैकेनिकल के यहाँ, तो हम लोगों को, मैं इन सब लोग को बताना चाहूँगा कि हम लोग इसको चेक करने के लिए क्या करेंगे। अगर मैकेनिकल कोई साउंड आ रही है तो अगर वो किसी मूविंग पार्ट्स में है तो उस पार्ट्स की मूवमेंट पहले बंद करेंगे हम, ताकि उसके रिलेटेड अगर साउंड है तो वो बंद हो जाएगी। उसके लिए पहले क्या करेंगे, हम लोग बेल्ट पहले लूज करके या फिर उसको उतार के देखेंगे। अगर उसकी पार्ट की मूवमेंट की वजह से वो साउंड आ रही है उस पार्ट से, तो मूवमेंट बंद होने से वो साउंड बंद हो जाएगी। एक नंबर। तो दूसरा क्या है, अब उसी को श्योर करने के लिए अगर किसी से बालो साउंड से वो बंद हो जाती है, फिर भी उसको श्योर करने के लिए हम उसको हाथ से भी घुमा के देख लेते हैं। उससे साउंड अगर आ रही है, क्लियर हो जाता है कि बैठ के चलने से ही आ रही है। ठीक है सर, बहुत बहुत थैंक यू। ये देखिए स्टूडेंट्स खड़े हैं, आप कॉन्फिडेंस में हो कि आपको गाड़ी के ऊपर प्रैक्टिकल करने को मिल रहा है? हाँ जी, थैंक यू। गुरदर्शन सिंह जी, अभी यहाँ आपने ये खोल कर अब किस नतीजे पे पहुंचे जो हम लोग पहले बात कर रहे थे? हाँ जी, तो हमने सबसे पहले ना उसकी बैट देखी कंप्रेसर वाली। तो जो बैट टेंशनर है ना, उसमें बैरिंग हमने टूटा हुआ पाया। ठीक है, ये बिल्कुल पूरा अलग अलग हो चुका है सारा पार्ट इसका, बॉल्स वगैरह, कॉन वगैरह। ठीक है, तो इस वजह से ये आवाज कर रहा था। और जब अब हम लोग ये चेंज करेंगे तो हम लोगों को, सब मैकेनिक भाइयों को, स्टूडेंट्स को मैं बताना चाहूँगा कि हमको ये जो उसके रिलेटेड पार्ट्स हैं वो भी चेक कर लेने चाहिए, ताकि अगर उसमें कुछ चेंज करने लायक है वो अभी चेंज कर दो, ताकि बाद में कस्टमर का गाड़ी लगातार चलता रहे। ठीक है जी, इसमें मुझे दिखाई दे रहा है कि ये देखिए क्रैक्स आ चुके हैं बेल्ट में, तो ये भी चेंज कर देते हैं। ओके, क्रैक्स आ गए। ठीक है जी, तो साउंड इसकी वजह से नहीं थी, साउंड इसकी वजह से थी। अगर हम लोग लेकिन खोला है तो जो भी पार्ट्स की जरूरत है वो अभी डालने की जरूरत है तो डाल देंगे। अभी हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं? जी बिल्कुल। ये बिल्कुल आवाज ओके हो चुकी है। हाँ, अभी आवाज नहीं आ रही है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसकी वजह से ही आवाज आ रही थी। अच्छा, अब आवाज नहीं आ रही। एक और, इसमें हम लोग बैरिंग डाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे लॉक लगा हुआ है। बैरिंग भी डाल सकते हैं, इसको पूरा भी डाल सकते हैं। ठीक है, पूरा टेंशनर भी हम लोग चेंज कर सकते हैं। ओके सर, ओके। ठीक है जी, अभी जो पहले साउंड आ रही थी अभी चले गई है। ठीक है, तो इस तरह हम लोग हाईटेक ऑटोमेटिक स्किल अकेडमी में हम लोग प्रैक्टिकल
गाड़ियों पर ट्रेनिंग करवाते हैं, जिससे हमारा स्टूडेंट जो है प्रैक्टिकली फील्ड में जल्दी सक्सेसफुल हो सकता है। ओके।